तो भाई वो लोग का वीडियो मत देखना, मेरा ही वीडियो देखना, क्योंकि भाई मैं तो बहुत मेहनत करता हूँ ना। हेलो हेलो। भाई ये देखो, रोड तो दिखाई नहीं देता है गाइस। भाई पानी देखो कितना है, और भाई ये देखो मेरा काला पैर कितना गोरा दिख रहा है। गाइस कहीं पैर में जोंक ना पकड़ ले। गाइस जोंक देख के किस किस को डर लग रहा है कमेंट में जरूर बताना। मुझे तो भाई बहुत डर लग रहा है। और भाई देखो यहाँ पर जाम लग गया पूरा, इतना लोग है। अब सोचो गाइस, रोड तो दिख ही नहीं रहा है गाइस। सब्सक्राइब बटन दिख रहा था गाइस, दबा देना जरूर। और गाइस आज तो स्टोरी में यहीं का फोटो लगने वाला है। इसको देख रहा है वही फोटो उठा रहा है, और मैं अकेला ब्लॉग बना